ଭଲ ରହିଲେ ଟ୍ରିପ୍। ଆଜ୍ଞା ଠିକ୍ ହଁ ବସ୍। आमर एक्चुअली लास्ट ट्रिपटा हबार था पारलाखेमुंडी रे। एठी सब जगह बुलला पर आम एक्चुअली जाइतांतु पारलाखेमुंडी लिपु को नहीं जाइतांतु सेठु तापर आम भुवनेश्वर जाइतांतु। बर्तमान सडनली हमर प्लान चेंज हो गला बिकॉज लिपु को पारलाखेमुंडी जिबा दरकार पड़लानी। एमती सेकंड सैटरडे अच्छे एंड तार टिके काम भी नाही बेसी तो आम एकाथरे भुवनेश्वर ही पळेबो। बट जेहेतु भुवनेश्वर जीवो एबे टाइम तो अच्छे दैट्स व्हाई अटकी एबे एटलिस्ट आउ गोटे दिटा एरिया एक्सप्लोर करदेला हम। बहुत दिन है ना दारिंगबाड़ी ना राइकिया किसी आसिया भी पड़नी बिकॉज नना ट्रांसफर हो जाता लास्ट ईयर भुवनेश्वर को। सो एबे बस सेटिक रहा राइकिया एरिया एंड सेपटे रायगड़ा एरिया। आई थिंक यही 2-4 जगह अच्छे आगो को आउ कुआटे जब प्लान थी मुझे जानी एटा काली जना पड़ो। तो आमर ब्लॉग आज एटू ही स्टार्ट करदा बिकॉज एटी एंड होता। सो व्हाट्स अप एवरीवन, दिस इज अमित कुमार त्रिपाठी द मैक्स वेलकमिंग यू टू दिस चैनल। लेट्स मूव विथ मैक्स। 3, 2, 1 काली जोटा जाइदिलु ताटो एटा आउरी बोल लागु माने वे बेटर देन दैट। Stop what you're doing and listen. So good morning and welcome back to the second last day of our trip drive to south. As you have seen, we are going to explore another temple and one of the most beautiful waterfall on the way to Raikia, Kandhamal. Well, the month is October, but बाहर climate देखिए आपण माने निजे ही गेस करंतु एटा मई और जून और जुलाई और को मास चलछि। Actually there is no sign of cold yet, rather it feels like a regular sunny day. But anyway आमे जदि कोरापुट थांतो obviously टिके ठंडा लागितिला सेई टाइम रे तो एबे भी ठंडा लागि थांदा बट आमे तो एबे राइकिया आडे जाउछु। So whatever it is, till the time we are inside the car, everything is good, visuals are beautiful and atmosphere are cool. But the moment we came out of our car, sweat glands get activated. So amore deharu sweat rupako waterfall start he gala. So our first stop is MAJHIGHARIANI TEMPLE RAYAGADA. Well, long ago in 16th century, this temple is built by Visakhapatnam, जे कि सूर्यवंश डायनेस्टी रे थिले नंदपुर जयपुर किंगडम रे से रहउतिले। सो टू बी स्पेसिफिक से गजपति रे ही राजा थिले। सकाळ 6टा रु दिन 1 जाए देन आफ्टरनून 4टा रु राति 9टा जाए ए मंदिर खोला रहे। यस, देयर इज नो एंट्री फी बाय द वे। ए मंदिर रे दुर्गा पूजा चैत्र पूजा बड़ धूमधाम रे पालन करा जाए। स्पेशली ऑन संडे वेडनेसडे फ्राइडे अधिक रु अधिक भक्त ए मंदिर को दर्शन निमंते आसंती। सो यही जगह लिखाई स्पेशल दर्शन पाई। दैट्स व्हाई आम एंट्री करूँ स्पेशल दर्शन पाई। फ्रांकली पूरी जगन्नाथ टेम्पल बर्तमान सिचुएसन तो भल हो जाए, चारिपट द्वार खोला हो सारी। दैट्स व्हाई लोक मैंने जो पटू जी जार सुविधा अनुसार भितर को जापर आसीपार। किंतु गोटे टाइम थिला 2-3 घंटा भितर लाइन लगी लगी भितर सिचुएसन एमती खराब होता ठेला पेला अवस्था आम दर्शन भलसे कर। बट ए मंदिर गोटे पॉजिटिव पॉइंट है आम टोटल 30 मिनिट्स भितर ठाकुराणी सामने पहुँची गलु दर्शन करके पलि आसलु। ई मंदिर रे एक्चुअली मु बेसी टाइम काटिबा को चाहलेनी बिकॉज मु जाने एटी कार रिलीजियस सेंटिमेंट को मु हर्ट करिया चाहनी। बट स्टिल मु जनरली बलि प्रथा रो सबोड अपोज नहीं था। मु केबे ताको सपोर्ट करनी लाइफ रे रही पारे। बहुत जगह रे हमर विश्वास अछि लोक माने ए जिंस को मानंदी जे एटी काली माता को बलि दरकार कि हमको बलि दरकार मंगला मां को बलि दरकार। बहुत जन ठाकुरानी को बलि दिया हुए एंड एटा हमर रिलीजन नो सब रिलीजन अछि मुस्लिम क्रिश्चियन सबठी। तो एटा एंड हमर एटा बलि रे दिया होछि एंड मुस्लिम मानक भीतर सेटा कुर्बानी एंड अलग रिलीजन भी आई थिंक अछि। सो कथा हो जे कौन शुभ काम करिया पूर्व जो बलि पकैबा किंबा मां को दान करबा मो हिसाब रे जोटा मु फील करे जे कौन माँ तार पिलार बलि चाहिए प्रथम कथा तार रक्त चाहिए। एंड जदि एक्चुअली रक्त कहार दबार अच्छी जोटा मुझे एक्चुअली बाहुबली भी देखी गोटे भल सीन देखा जे माँ को खुश करने के लिए इस निर्बल की हत्या क्यों, उसके लिए मेरा ये खून काफी है कही से निजे हाथ काटिक निजे रक्त दे देता। तो मुझे एक्चुअली से जिनसा बहुत बिलीव करे। मुझे नुह मुझे हाथ काटिक क्या देदेक चाहिए कि किए निजे हाथ काटी ब्लड दो बोली चाहूँ। बट मो हिसाब से माँ के रक्त मागे जोटा मुझे फिल करे। बाकी अन्य लोक अलग विश्वास हो पाए। दैट्स व्हाई मझिघरियाणी टेम्पल मु
बेसी समय न काटि पारिबार रिजन एक्चुअली सेया थिला बिकज मते सेठी ऑकवर्ड लागला जे बहुत लोक सेठी किए कुकुडा किए छेड़ी किए कोन सब धरिक आछछन्ती एंड सेठी बळी दिया होनतला पर्टिकुलरली से टाइम रे दिया होनतला बट मते सेटा सबले माने माइंड रे रहिला से दिन जाको जुआडे गला को कोडे में साउंड सुबुची गोटे कक साउंड सुबुची मते माने काइंड ऑफ ऑकवर्ड फील आस जेतला सेति मै मते बेसी भल लागलानी स्पेशली चारिपटर एनवायरनमेंट एंड एटमॉस्फियर देखि देसा टिके सम परे हम जते शीघ्र मु घरे बार बार भी माने कहउतले खिदेले बे ठाकुरानी को देखि देले एटलीस्ट एबे चलो घर को हम बेस समय काटिया जाऊन मु तापर हम एटु बाहरिलु आ गोटे जगह को जोटा मते बहुत पसंद आसला And say place ro na thila LUDU Waterfall, which is situated in Kandhamal district. To be specific, it is about 88 km distance from Baliguda and it is at a place named Subarnagiri. Even this waterfall is surrounded by hills and dense forest. Frankly, I love that waterfall and you guys are going to witness why. आज फॉर द फर्स्ट टाइम से मंदिर बाहर पर आई थिंक से एटमोस्फियर जो और कौन मुझे जानी मो माइंड टिके डिस्टर्ब रोचे मतलब खाइबा को भी इच्छा होनी बांति बांति लगुच बट कौन कर परिबा एठी खाइबा को तो पड़िबो सो वेट करछु बर्तमान खाइबा आसला पर आमे नेक्स्ट डेस्टिनेशन को जिबा एउटा बाटो ए तळपटको जाइछ के बाट ओ ए डाँडा पटको रास्ताटा पुरा खराब तर गाडी जाई परियोटी जाई परियो केमती जीवा से ऊपर को यही पटे जाइला तुम ये से भाई माय डियर ब्रदर्स एंड देयर सिस्टर्स जोटा अपन माने देखले सेटा जस्ट ट्रेलर थिला या पर पूर्ण पिक्चर बाकी अछि बिकॉज एई जो जगह हमरो रोड इज टास्क टाइप रो टास्क स्टार्ट हेला इट इज एक्चुअली लाइक एन ऑफ रोड एंड आई वुड सजेस्ट यू टू ब्रिंग एन ऑफ रोड व्हीकल rather than normal SUV or any sedan just to drive on this road. जनरली लुदु वाटरफॉल को जीवाई अन्य कुआड़ कनेक्टिविटी नहीं दैट्स व्हाई जो रोड को आम क्रॉस करके आसलु से ऑफ रोड को क्रॉस करके आपण मानक भी आसवाक पड़ो ऑब्वियसली यहाँ गोटे टूरिस्ट अट्राक्शन दैट्स व्हाई टूरिस्ट मैंने बहुत आसुए ता सहित ऑब्वियसली गाँव में किसी कम हेले हेवी व्हीकल्स भी आसो तो रोड गुड़ाक जनरली गोटे गोटे जगह ये रोड दी साइड जो जगह कार कि ट्रक्स चक्का जाए से जगह गुड़ा चेपा एंड रोड मझी जगह टोला एंड जिते से टाइप रोड रे आम कार जाऊँगी कार दी चक्का जाक तो ऑब्वियसली दीपट साइड दबी दौकी जाऊँगी बट कार मझी जगह घसी होगी जो कार बहुत किसी स्क्रैच भी आसी जाए एंड क्वाइट फ्रैंकली मत चलैया को भी बहुत असुविधा होचे
ସେଇ ଦୀପୁ ଏ ଜୋତାଟା ସେ ନାନାଟା ହିଁ ସେଇଭଳିଆ। As you can see, the scenic beauty of LUDU waterfall is so mesmerizing, and the best time to visit this place is obviously the winter season. Well, I love the view, I love the environment, I love the cleanliness, I love the civilized people as tourists. Oh, tikke adhika aigala I think. But anyway, it's one of the top attraction near Daringbadi, Kandhamal. And if you are in Daringbadi, you can explore this place. Just be a little more careful. Don't fall like my brother every single time. The number one thing is safety. जेमती के भाया जगह को आपण मैंने आसने आपण गोड़ हाथ खसबार बहुत चांसेस अच्छे जस्ट लाइक लिपुर ये पुणी थे खसला एवं आमर फेरवा टाइम है बट नना बहु गायब सडनली देखला बेलू गोटे दूर से गोटे एडभेंचरस जगह ठिया होकर फोटो उठाते जो जगह को आमको से मना करते जावाई निजे जाकि पहुँच जाए नाउ आई गेट टू नो कि मो भितर एडभेंचरस जीन्स गुड़ा कौड़ आए दीज जाक कहीं क्या कम नुहते आम मानक खाली अटकाउं जस्ट बिकज आम सेफ्टी बट आम मान दायित्व भी सेफ्टी देखा बट से आम कथा शुणिले तो दिन को दिन छोट पिला होती सब एनीवे So now it is 9:30 PM and आमे माने पहुंच गलु Raikia and this is the hotel we are going to stay for one day I think and after that we are going back to Bhubaneswar and we have reached a beautiful room at Raikia. I think this room deserves a room tour. So mirror pachare cupboard, TV, full kunda with fake flowers. These are also designed. Kachra, bed, takiya, kachra, liprophone. Okay, that's also kachra. Bathroom, towel, basin, switchboard, fan, screen, nice wall, painting, nice design, nice neat. Damn, सब गुड़ा ब्लू कौन पाई भूत आसियो कि रे